खांसी की दवाई पियो तो नींद सी चढ़ जाती है ना? काम करते करते भी बस सुस्ती छा जाती है, आंखें भारी हो जाती हैं और ऊपर से ये खांसी रुकने का नाम ही नहीं लेती। तब चाहिए एक ऐसा सोल्यूशन जो काम भी करे और आपको स्लो भी ना करे। ये है अरिहंस अदुल्सा। इसमें कोई अल्कोहल या केमिकल नहीं है, इसलिए दिमाग बिल्कुल साफ रहता है। इसमें है तुलसी और मुलेठी का दम, जो छाती की जकड़न और बलगम को साफ करता है। गले की खिचखिच भी कम होती है। फ्रेश, एक्टिव, कॉन्फिडेंट, 100% आयुर्वेदिक और सेफ, पूरे परिवार के लिए। अरिहंस अदुल्सा